बटुक भैरव साधना समस्त प्रकार के भय का नाश होगा एवं समस्त कार्यों की सिद्धि होगी। यह एक सात्विक साधना है। बटुक भैरव साधना को भैरव सिद्धि दिवस, श्री काल भैरवाष्टमी या किसी भी रविवार को संपन्न किया जा सकता है। भैरव शीघ्र प्रसन्न होने वाले देव हैं। साधकों को यह प्रयोग अपनी सभी इच्छाओं की पूर्ति के लिए अवश्य करनी चाहिए। इस प्रयोग द्वारा अपनी एवं अपने परिवार की संपूर्ण सुरक्षा होती है। यह केवल एक दिन का प्रयोग है, लेकिन अधिक लाभ के लिए इसे 1.25 महीने तक किया जा सकता है। साधक साधना वाले दिन की रात्रि में 10 बजे स्नान आदि करके स्वच्छ होकर तथा काले या गहरे नीले रंग का वस्त्र धारण कर एवं काले या नीले रंग के आसन पर दक्षिण दिशा की ओर मुख करके बैठ जाए। अब साधक अपने सामने बाजोट पर लाल वस्त्र बिछाकर उस पर गुरु चित्र स्थापित करे। गुरु चित्र की बाएं ओर बटुक भैरव चित्र या भैरव विग्रह स्थापित करे। अब साधक गुरु चित्र का पंचोपकार पूजन संपन्न करे। तत्पश्चात भैरव चित्र के सामने एक तांबे की प्लेट पर कुमकुम से ऊर्ध्वमुखी त्रिभुज बनाकर उस पर प्राण प्रतिष्ठित श्री बटुक भैरव यंत्र स्थापित करे। अब साधक धूप व सरसों के तेल का दीप जलाए। दीपक का पूजन कुमकुम, चावल एवं पुष्प से करे। इसके बाद साधक दोनों हाथ जोड़कर अपने गुरु से सफलता का आशीर्वाद लेकर श्री बटुक भैरव का ध्यान करे। बटुक भैरव ध्यान। फणिम दमरुकम पश्चादम पूषम पाशमेव च अमृत कलशम चैव वरदाभय धारिणम कालाम्बुद श्यामलांग वंदे बटुक भैरव। अर्थ: परशु, डमरू, अंकुश, पास एवं अमृत कलश से युक्त अपने साधकों को वरदान एवं अभय प्रदान करने वाले श्याम मेघ की तरह सुंदर अंगों वाले भगवान बटुक भैरव को मैं प्रणाम करता हूँ। भगवान बटुक भैरव के बाल स्वरूप के ध्यान के बाद साधक श्री बटुक भैरव यंत्र का धूप, दीप, गंध, पुष्प तथा नैवेद्य आदि से निम्न मंत्रों का उच्चारण करते हुए पूजन करे। यंत्र पूजन के बाद साधक काली हकीक माला से बटुक भैरव मंत्र का 7 माला मंत्र जप करे। मंत्र इस वीडियो के अंत में दिया गया है। यह एक अत्यंत प्रभावशाली 21 अक्षरों वाला मंत्र है जो कि शीघ्र ही प्रभाव दिखाता है। मंत्र जप के बाद भैरव आरती करें तथा सफलता का आशीर्वाद लें। यह एक दिन का प्रयोग है। इस प्रयोग के बाद साधक 37 दिनों तक यंत्र की पूजा करे। पूजा के उपरांत बटुक भैरव का 1 माला मंत्र जप करे। इससे साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। 37 दिन पूरा होने पर साधक यंत्र तथा माला को जल में प्रवाहित कर दे तथा भैरव चित्र का सदैव नित्य पूजन करता रहे। इस साधना में दिए गए माला एवं यंत्र, फोटो इत्यादि आप किसी भी पूजा के दुकान से ले सकते हैं। यदि सामग्री मिलने में कोई परेशानी आए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से भी मंगा सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही साधनात्मक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को जरूर लाइक करें। धन्यवाद।